मैंने ऑर्डर किया था हेडफोन। अब देखते हैं अमेज़ोन से मेरा पार्सल आ चुका है। अभी हम देखते हैं रीओपन करके। पैकिंग काफ़ी अच्छी है और ये ओपन हो रहा है। काफ़ी अच्छा है ये पैकिंग, ज़बरदस्त पैकिंग करी गई है इसमें। चलिए हम देखते हैं इसे ओपन करके। काफ़ी स्ट्रॉन्ग पैकिंग लगती है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग पैकिंग किया है अमेज़ोन ने। रियली काफ़ी स्ट्रॉन्ग पैकिंग। बस और थोड़ा ओपन हो गया ये देखिए। और ये रहा आपके सामने अमेज़ोन के द्वारा ये पैकिंग काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी और हमारा अभी बॉक्स ओपन हो चुका है। अब हम देखते हैं इसकी पैकिंग। काफ़ी शानदार पैकिंग है। ये रहा रिसिप्ट। ये आपके सामने बोट की हेडफोन, ब्लूटूथ हेडफोन। ये भी ज़बरदस्त पैकिंग है। बस इसे ओपन करते हैं। देख लीजिए इसकी चारों तरफ। पैकिंग के मामले में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। काफ़ी अच्छा पैकिंग होती है इनकी। पैकिंग को अब इसे बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। क्या बात है, इसमें भी शानदार है, ज़बरदस्त। ये देखिए, आप देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत है। अब देखते हैं इसके अंदर और क्या क्या दिया हुआ है। ये रहा बोट का यूजर मैनुअल, वारंटी कार्ड, 1 साल की वारंटी थी। ये सब यूजर मैनुअल रहा। और ये रहा, और ये लीड। रियली काफ़ी ही अच्छा रहा इसका। पैकिंग भी, क्वालिटी भी काफ़ी अच्छे हैं। हमें तो ये काफ़ी अच्छा लगा और इसकी रेटिंग भी काफ़ी अच्छी थी अमेज़ोन पे। तो मैं बोलूँगा